ये है दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे पावरफुल स्टीम इंजन वाला ट्रैक्टर, जिसका वजन 34,000 किलोग्राम है और इसकी टॉप स्पीड 9 किलोमीटर प्रति घंटा है। इस स्टीम इंजन की पुलिंग फोर्स 10 फार्मूला रेसिंग कार के बराबर है, जो एक साथ 44 जॉन डियर प्लाऊ को आसानी से खींच सकता है। ऐसे स्टीम इंजन 1905 से 1907 में द GI केस कंपनी द्वारा मात्र 9 पीस बनाए गए थे, जो कि सभी खराब हो गए। लेकिन सालों की मेहनत के बाद 2017 में कोरी एंडरसन और उसकी टीम ने एक ऐसा जॉइंट स्टीम इंजन बना दिया जो कि 44 जॉन डियर हल को आसानी से खींच सकता है। ये स्टीम इंजन ट्रैक्टर ने साल 2022 में 50 जॉन डियर हल को खींचने का गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में और सबसे पावरफुल स्टीम इंजन वाला ट्रैक्टर होने का नाम दर्ज करवा लिया।